दुर्गा दुर्गति शमनि दुर्गा पत्न्याय दुर्मच्छेदि दुर्साग्नि दुर्नाशनि दुर्गतोद्धारिणि गृह्णन्ति दुर्मापः दुर्गम ज्ञानदा दुर्गा एकलोकमाला दुर्गमा दुर्मा लोका दुर्मा श्रुति दुर्मा प्रदा दुर्गम विद्या दुर्माष्टा दुर्गम ज्ञान संस्थाना दुर्गम ध्यान भास्मि दुर्मोहा दुर्गंगा दुर्मा स्वरूपिणी दुर्मा सुसंत्री दुर्मा युद्धारिणी दुर्मांगी दुर्गमता दुर्गम्या दुर्मेश्वरी दुर्भीमा दुर्भामा दुर्भा दुर्धानी नामावली मास्तु दुर्गायां मानव पठेत् सर्वभयान् मुक्तो भविष्यति न संशयः। आदिशक्ति माँ देवी दुर्गा उनसे ही तो है सृष्टि जन्मा, सरल स्वभाव बनकर माँ ने भक्तों का कल्याण किया। माँ की ममता सबको बताया, सरस्वती मंत्र ज्ञान सिखाया। लक्ष्मी जी साधन देती वो काली माँ सा पाप मिटाया। महिषासुर ने ब्रह्मा जी से तपस्या करके वर जो पाया, नारी से रक्षण ना लेकर के अपने पैर पे कुल्हाड़ी चलाया। अत्याचार बढ़ा धरती पर देवियों को भी कष्ट पहुँचाया। सभी देवता और प्रभु ने महाकाल गौरी को बुलाया। गिरि नंदिनी नंदित मेदिनी विश्व विनोदिनी नंदिनुते गिरिवरवेंद्र शिरोधिनी वासिनी विष्णु विलासिनी जिष्णुनुते भगवती हेशिति कंठ कुटुंबिनी भूरि कृते जय जय हे महिषासुर मर्दिनी रम्य कपर्दिनी शैलसुते मां रम्य कपर्दिनी शैलसुते। पार्वती पतये यह सब देखकर पार्वती ने काली माँ का रूप बनाया। महिषासुर को मार गिराने धनुष बाण और चक्र सजाया। महिषासुर का मर्दन करने माँ ने दिव्य रूप दिखाया। कर्म को उसके फल देने को माता ने त्रिशूल उठाया। महिषासुर के सामने माथी माँ को चरणों की धूल बताया। अहंकार उस दुष्ट में था, माता ने उसे मार गिराया। जब जब आँच पड़ी भक्तों पर नारी की शक्ति को दिखलाया। सिर पे सवार कर भूमि के मैया दुष्टों का संहार किया। सुरवर वर्षिणी दूरधर दर्शिणी दुर्मुख मर्षिणी हर्ष रते त्रिभुवन पोषिणी शंकर तोषिणी किल विषमोषिणी घोष रते धनुजनि रोषिणी दितिसुत रोषिणी दुर्मधुशोषिणी सिंधु सुते जय जय हे महिषासुर मर्दिनी रम्य कपर्दिनी शैलसुते मां रम्य कपर्दिनी शैलसुते।